गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे आई विल कंटिन्यू द सेम चैप्टर ऑफ क्लास 11 बायोलॉजी, दैट इज द बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन. इन दिस चैप्टर माय टुडेज टॉपिक इज द मेजर ग्रुप्स ऑफ प्रोटिस्टा. टॉपिक इज मेजर ग्रुप ऑफ प्रोटिस्टा. नाउ व्हाट इज दिस मेजर ग्रुप ऑफ प्रोटिस्टा? वी हैव ऑलरेडी नो दैट द किंगडम प्रोटिस्टा हैज बीन डिवाइडेड इनटू थ्री मेन ग्रुप्स. द किंगडम प्रोटिस्टा has been divided into three main groups. The kingdom Protista has been divided into three main groups. What are they? First is photosynthetic protista. First is photosynthetic protista. Second is consumer decomposer protista. And the third is protozoan protista. Okay, so first of all, today we will deal about photosynthetic protista. ठीक है, यानी photosynthetic protista तीन ग्रुप में डिवाइडेड है. photosynthetic protista, consumer decomposer protista and protozoan protista. ये तो तुम्हारा photosynthetic protista है. इसका साथ एक और नाम है प्रोटिस्टियन एल्गी. ओके, नाउ दिस प्रोटिस्टियन एल्गी, ठीक है, व्हाई इट इज कॉल्ड सो? बिकॉज इन दिस फोटोसिंथेसिस टेक्स प्लेस. Synthesis takes place in this protista. Photosynthesis takes place in this protista. These constitute means photosynthetic protista constitute the main portion of the phytoplankton. Constitute the main portion of the phytoplankton. It constitute the main portion of the phytoplankton. Next क्या होगा? The phytoplanktons are green photosynthetic organism. The phytoplanktons are green. The phytoplanktons are green photosynthetic ऑर्गेनिज्म. ग्रीन फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म विच आर पैसिवली ड्रिफ्टेड बाय द वाटर करंट. विच आर पैसिवली
drifted by the water current. By the water current, which are passively drifted by the water current. Now, these include dinoflagellates, rhizophytes and euglenoids. These include dinoflagellates, rhizophytes and euglenoids. ये सब है photosynthetic पुदिस्तक। अब सबसे पहले आ जाओ dinoflagellates में। देखो सबसे पहला क्या होगा, डायनोफ्लैजेलेट्स। ठीक है, देखो सबसे पहले फोटोसिंथेसिस क्या है, फर्स्ट इट फोटोसिंथेसिस टेक्स प्लेस इन दिस प्रोटिस्टा, सो दे आर कॉल्ड फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्टा। सेकेंड, दे कंस्टिट्यूट द मेन पोर्शन ऑफ द फाइटोप्लैंकटन। फाइटोप्लैंकटन मींस फ्लोटिंग प्लांट्स। थर्ड, द फाइटोप्लैंकटन आर ग्रीन photosynthetic organism which are passively drifted, means without consumption of energy, which are passively drifted by the water current, and this include three, that is dinoflagellates, rhizophytes mein do hoga, diatoms and desmites, aur sath hi sath euglenoids. Sabse pehle hum log ab padhenge, we go in detail what are dinoflagellates, what is their location, etc. Okay, ab dekho dinoflagellates mein. They are group of about 1000 species of photosynthetic protista. Photosynthetic protista. The dinoflagellates belong to the dinoflagellates belong to the division Pyrophyta, and class Dinophysi बोला ये जो डायनोफ्लैजेलेट्स है इसका डिवीजन किया है पायरोफाइटा और इसका क्लास क्या है डायनोफाइसी। नाउ द कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स क्या है इसका, ठीक है, डायनोफ्लैजेलेट्स का पहला कैरेक्टरिस्टिक फीचर हम लोग जानेंगे हैबिट और हैबिटेट। ठीक है, तो यहां तक समझ आ गया, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम लोग पढ़ रहे थे डायनोफ्लैजेलेट्स, ये जो डायनोफ्लैजेलेट्स है इसमें फर्स्ट पॉइंट होगा इंट्रोडक्शन के बाद हैबिट एंड हैबिटेट, हैबिट एंड हैबिटेट।
First, the dinoflagellates are important component of phytoplankton. These are important component of क्या these are important component of phytoplankton means these are important component of floating plants. Now most of them means dinoflagellate are marine. Basically ये sea या ocean में पाया जाता है, but some are also found in fresh water. लेकिन कुछ फ्रेश वाटर में भी पाया जाता है. नेक्स्ट क्या होगा, सम डाइनोफ्लैजेलेट्स सच एज जिम्नोडियम, ठीक है, जिम्नोडियम एंड ठीक है गोनोलिक्स, जिम्नोडियम एंड गोनोलिक्स, ओके ठीक है, ग्रो इन लार्ज नंबर. जिम्नोडियम एंड गोनोलिक्स ग्रो इन लार्ज नंबर एंड मेक द ठीक है एंड मेक द वाटर लुक रेड एंड मेक द वाटर लुक रेड एंड कॉज द सो कॉल्ड रेड टाइड. नाउ सम पेरिप्लास्ट कवर्ड गोल्डन ब्राउन डाइनोफ्लैजेलेट्स या गोल्डन डाइनोफ्लैजेलेट्स कॉल्ड जूज़ेंथेल. सम पेरिप्लास्ट कवर्ड गोल्डन डाइनोफ्लैजेलेट्स कॉल्ड जूज़ेंथेल. ओके, वेयर दे ऑकर, दे ऑकर इन अ नंबर ऑफ दे ऑकर इन अ नंबर ऑफ मैरीन्स दे ऑकर इन अ नंबर ऑफ मैरीन प्रोटोजोअन प्रोटिस्टा, ठीक है, दे ऑकर इन नंबर ऑफ मैरीन प्रोटोजोअन प्रोटिस्टा, ठीक है, जैसे कि एग्जांपल ले लो सिलिएटा या सिलिएट्स एंड इनवर्टिब्रेट्स. इनवर्टिब्रेट्स में क्या आएगा, स्पॉन्जेस, कोरल्स, ठीक है, जेलीफिश, गैस्ट्रोपॉड्स एक्सेट्रा, ठीक है. तो सम पेरिप्लास्ट जो भी कवर्ड है, पेरिप्लास्ट कवर्ड गोल्डन डाइनोफ्लैजेलेट्स जिसको जूज़ेंथेल कहा जाता है. क्यों,
because they occur in a number of marine protozoa and protista and also in invertebrates. ठीक है, next, some marine dinoflagellate show bioluminescence. Some marine dinoflagellates, show bioluminescence. Some marine dinoflagellates show bioluminescence. ठीक है, so bioluminescence, that means that is to emit light, ये अपने बॉडी से लाइट एमिट करता है. ठीक है, जैसे जुगनू करता है ना, डायनोफ्लैजेलेट्स एमिट लाइट. एग्जांपल नॉटिक्यूला. एग्जांपल क्या होगा, नॉटिक्यूला गोनोलिक्स, नॉटिक्यूला नॉटिक्यूला गोनोलिक्स. अब न्यूट्रिशन इज फोटोसिंथेटिक, ठीक है, हो गया ये क्लियर. अब इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे हैबिट और हैबिटेट के बाद स्ट्रक्चर. ठीक है, इसमें क्लियर हो गया कि दे आर द इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट्स ऑफ फाइटोप्लैंकटन. मोस्ट ऑफ देम आर मैरीन बट सम आर फाउंड इन फ्रेश वाटर. सम डाइनोफ्लैजेलेट्स जैसे कि जिम्नोडियम और गोनोलिक्स, वो तुम्हारा लार्ज नंबर में ग्रो करता है और वाटर को कलर रेड कलर का कर देता है, विच कॉज अ रेड टाइड. पेरिप्लास्ट कवर्ड जो गोल्डन ब्राउन एल्गी है उसको जूस एंथेल भी कहा जाता है, क्योंकि वो प्रोटोजोअन प्रोटिस्टा और इनवर्टिब्रेट्स में पाया जाता है. मैरीन डाइनोफ्लैजेलेट्स में बायोलुमिनेंस भी शो होता है. बायोलुमिनेंस का मतलब दे एमिट लाइट फ्रॉम देयर बॉडी, और इसके एग्जाम्पल नॉटिक्यूला और गोनोलिक्स. और न्यूट्रिशन इसका क्या है, फोटोसिंथेटिक. ठीक है, अब हम लोग पढ़ेंगे सेल स्ट्रक्चर. ठीक है, नेक्स्ट स्ट्रक्चर. स्ट्रक्चर ऑफ डायनोफ्लैजेलेट्स, ठीक है, सबसे पहले डायनोफ्लैजेलेट्स आर बेसिकली यूनिसेलुलर, मोटाइल एंड बाइफ्लैजेलेट. डाई का मतलब ही दो होता है. ठीक है, तो लिखेंगे डायनो फ्लैजेलेट्स आर बेसिकली यूनिसेलुलर, मोटाइल मींस मूव कर सकता है, एंड बाई फ्लैजेलेट दैट मीन्स दे हैव टू फ्लैजेला. कलर क्या है इसका, गोल्डन ब्राउन. उसके बाद फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्टा. मोटाई बाइफ्लैजेलेट, गोल्डन ब्राउन, फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्टा. ठीक है, अब इसका जो प्रीडोमिनेंट कलर है, मोस्टली जो प्रीडोमिनेंट कलर वो क्या है, गोल्डन ब्राउन है, लेकिन ये येलो, ग्रीन, ब्राउन और ब्लू कलर में भी पाया जाता है बेस्ड ऑन द प्रोपोर्शन ऑफ डिफरेंट फोटोसिंथेटिक पिगमेंट. ठीक है, तो लिखेंगे देयर
predominant. Color is golden brown. Their predominant color is golden brown, but yellow, green, brown and blue, brown and blue. ठीक है, अब ऐसा कब होता है? ऐसा होता है ड्यू टू चेंज इन प्रोपोर्शन ऑफ डिफरेंट पिगमेंट्स, ड्यू टू चेंज इन प्रोपोर्शन ऑफ डिफरेंट पिगमेंट्स. ये हो गया डायनोफ्लैजेलेट्स का पहला. बेसिकली वो क्या है? यूनिसेलुलर है, मोटाइल है, बाइफ्लैजेलेट्स है, गोल्डन ब्राउन इन कलर है और फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म. क्योंकि फोटोसिंथेटिक पुस्तक के अंदर में आ रहा है. नेक्स्ट, प्रीडोमिनेंट कलर गोल्डन ब्राउन है, लेकिन साथ ही साथ येलो, ग्रीन, ब्राउन और ब्लू कलर में भी पाया जाता है. ठीक है, नेक्स्ट, कब ऐसा होता है? ड्यू टू चेंज इन प्रोपोर्शन ऑफ डिफरेंट पिगमेंट्स. अब सेकेंड, सेल्स जो है ये जनरली कवर्ड होता है बाय अ रिजिड कोट. सेल्स आर जनरली कवर्ड बाय अ रिजिड कोट. सेल आर जनरली कवर्ड by a rigid coat. The theca or lorica. Cells are generally covered by a rigid coat, जिसको कहा जाता है theca और lorica, of articulated and sculptured. Articulated and sculptured plates of articulated and sculptured plates of cellulose. ठीक है, हो गया. इसलिए कुछ साइंटिस्ट इसको आर्मर्ड डायनोफ्लैजेलेट्स भी बोलते हैं. तो लिखेंगे प्रोथिस पेरिप्लास्ट, पेरिप्लास्ट में ऑकर इन प्लेस ऑफ दिस, इन प्लेस ऑफ दिस. ये जो आर्टिकुलेटेड स्कल्पचर प्लेट्स ऑफ सेलुलोज है, इसके जगह कभी कभार पेरिप्लास्ट भी पाया जाता है. अब नेक्स्ट क्या लिखेंगे? Because of the presence of sculptured plates, because of the presence of sculptured plates, these protista are often known as क्या? आर्मर्ड डायनोफ्लैजेलेट्स, आर्मर्ड डायनोफ्लैजेलेट्स. ठीक है, अब ये थीका में दो ग्रुप्स हैं, एक लॉन्गिट्यूडनल ग्रुप और एक सर्कुलर ग्रुप. ठीक है, द थीका contain two groups. ठीक है, में दो groups हैं. That is longitudinal group और
और इस लॉन्गिट्यूडिनल ग्रुप को क्या बोलते हैं? एन्यूलस, है ना, दैट इज लॉन्गिट्यूडिनल ग्रुप, और दूसरा होगा सर्कुलर ग्रुप। सर्कुलर ग्रुप, सर्कुलर ग्रुप को हम तुम्हारा ट्रांसवर्स ग्रुप भी बोल सकते हैं। तो लॉन्गिट्यूडिनल ग्रुप जो है उसका नाम क्या है? सर्कस, और सर्कुलर ग्रुप का नाम है एन्यूलस। एन्यूलस, ठीक है। अब ये जो तुम्हारा फ्लैजेला की डाइफ्लैजेलेट है, इसमें दो तरह का फ्लैजेला है। एक ट्रांसवर्स फ्लैजेला है जो कि रिबन लाइक है, थिन है, और ये कहां पाया जाता है? सर्कुलर ग्रुप में। और दूसरा तुम्हारा लॉन्गिट्यूडिनल है, लॉन्गिट्यूडिनल फ्लैजेला है जो कि नैरो है, स्मॉल है, और डायरेक्टेड पोस्टीरियरली, जिसको कहा जाता है सर्कस, में पाया जाता है। ठीक है, तो देखो अब नेक्स्ट लिखेंगे, टू फ्लैजेला, टू फ्लैजेला आर डिफरेंट, टू फ्लैजेला आर डिफरेंट दैट इज हेट्रोकोन। क्या होगा? वन ट्रांसवर्स फ्लैजेला, एक ट्रांसवर्स फ्लैजेला है जो कि रिबन लाइक है, ठीक है, लाइज इन एन्यूलस, लाइज इन एन्यूलस, एन्यूलस मतलब सर्कुलर ग्रुप, एंड अदर लॉन्गिट्यूडिनल इज नैरो स्मूथ, अदर लॉन्गिट्यूडिनल इज नैरो स्मूथ डायरेक्टेड पोस्टीरियरली, डायरेक्टेड पोस्टीरियरली लाइज इन सर्कस, लाइज इन सर्कस, यानी जो लॉन्गिट्यूडिनल फ्लैजेला है वो सर्कस में पाया जाएगा, और जो ट्रांसवर्स फ्लैजेला है वो एन्यूलस में पाया जाएगा। और ट्रांसवर्स फ्लैजेला का शेप क्या होता है? रिबन लाइक। ये हो गया फोर्थ। नेक्स्ट, ये जो फ्लैजेला है ये ऑपोजिट डायरेक्शन में बीट करता है, जिस कारण से जो तुम्हारा डाइनोफ्लैजेलेट्स है दे शो सर्कुलर मूवमेंट। अब देखो ये तो बता दिए कि द टू फ्लैजेला, द टू फ्लैजेला बीट इन ऑपोजिट डायरेक्शन, द टू फ्लैजेला बीट इन ऑपोजिट डायरेक्शन, दिस कॉजेस स्पिनिंग ऑफ डाइनोफ्लैजेलेट्स, दिस कॉजेस स्पिनिंग ऑफ डाइनोफ्लैजेलेट्स व्हाइल स्विमिंग इन वाटर। तो ये जो दो फ्लैजेला है ये बीट होगा इन ऑपोजिट डायरेक्शन, दिस कॉजेस स्पिनिंग ऑफ डाइनोफ्लैजेलेट्स व्हाइल स्विमिंग इन वाटर। अब न्यूक्लियस जो है इसमें लार्ज इन साइज होता है एंड हैज बीन नेम्ड एज मेसोकैरियन
by Dodge in 1966. Fifth point, the nucleus is larger in size and has been named as mesokaryon and has been named as mesokaryon by Dodge. और इसका नाम क्या हो गया? मेसोकैरियन बाय डॉज, दैट इज 1966. ठीक है. अब क्रोमोसोम डू नॉट हैव हिस्टोन और आरएनए. क्रोमोसोम डू नॉट हैव क्या? हिस्टोन एंड आरएनए. ठीक है. तो न्यूक्लियस इसका क्या है? लार्जर इन साइज. और इसको कौन नाम दिया गया? मेसोकैरियन. किसने नाम दिया? डॉज ने 1966. क्रोमोसोम में ना हिस्टोन है और ना आरएनए है. नाउ सिक्स, प्लास्टिड और क्रोमाटोफोर हैव क्लोरोफिल ए एंड सी. प्लास्टिड एंड क्रोमाटोफोर्स हैव क्लोरोफिल ए एंड सी, यानी इसमें फोटोसिंथेसिस होता है. ठीक है. नेक्स्ट है, म्यूसिलेज बॉडी और वेसिकल्स मे बी प्रेजेंट बिलो द मेम्ब्रेन. ठीक है, क्या बोले? म्यूसिलेज बॉडी और वेसिकल्स ऑकर बिलो, म्यूसिलेज बॉडी और वेसिकल्स ऑकर बिलो द सेल मेम्ब्रेन. नेक्स्ट क्या होगा? A non-contractile vacuole, dinoflagellates में एक non-contractile vacuole पाया जाता है, जिसको बोला जाता है पसीउल, called पसीउल, P-U-S-U-L-E, पसीउल is present near the flagellar base, pursued may take part, ठीक है, flagellar base pursued may take part in flotation, पर्स्यूल में टेक पार्ट इन फ्लोटेशन एंड ऑस्मोरेगुलेशन. ठीक है. फ्लैजुलर बेस के नियर एक नॉन कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल पाया जाता है, जिसको पर्स्यूल कहा जाता है. पर्स्यूल क्या काम करता है? फ्लोटेशन और ऑस्मोरेगुलेशन में मदद करता है इन डायनोफ्लैजुलेट्स. ठीक है. अब यहां पे कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल एब्सेंट है, तो नॉन कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल जब लिखे तो नेचुरल बात है कि कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल एब्सेंट होगा. नेक्स्ट नाइन, पॉइंट नाइन क्या है? कि वैरायटीज ऑफ आई स्पॉट्स ऑकर इन डायनोफ्लैजेलेट्स. ठीक है. वैरायटीज ऑफ आई स्पॉट्स ऑकर इन डायनोफ्लैजेलेट्स, वैरायटीज ऑफ आई स्पॉट्स ऑकर इन डायनोफ्लैजेलेट्स. ठीक है. सम ऑफ देम आर लाइक ऑसिली, सम ऑफ देम
आर लाइक ऑसिल। टेन नंबर क्या होगा? ट्राइकोसिस्ट। ट्राइकोसिस्ट आर फाउंड इन नंबर ऑफ डायनोफिलिक्स। ट्राइकोसिस्ट जो है ये कहां पाया जाता है? नंबर ऑफ डायनोफिलिक्स में पाया जाता है। एंड नेमाटोसाइट्स, ये सब प्रे को पकड़ने के लिए होता है। नेमाटोसाइट्स आर ऑल्सो बीन रिपोर्टेड। नेमाटोसाइट्स आर ऑल्सो बीन रिपोर्टेड इन फ्यू डायनोफिलिक्स। इन फ्यू डायनोफिलिक्स, ठीक है। उसके बाद है रिजर्व फूड। रिजर्व फूड क्या है? स्टार्च एंड ऑयल। रिजर्व फूड, जैसे हमारे बॉडी में रिजर्व फूड क्या है? ग्लाइकोजन। तो इसमें रिजर्व फूड होगा स्टार्च एंड ऑयल, ठीक है। अब रिप्रोडक्शन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है बेसिकली थ्रू सेल डिवीजन होगा। और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कौन सा सेल डिवीजन होता है? माइटोसिस। और जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है वो बेसिकली आइसोगैमी और एनआइसोगैमी होगा। आइसोगैमी मतलब जिसमें दोनों गैमेट सिमिलर होता है मॉर्फोलॉजिकली, और जिसमें दोनों गैमेट मॉर्फोलॉजिकली और फिजियोलॉजिकली डिससिमिलर होता है उसको बोलते हैं एनआइसोगैमस, ठीक है। तो सेकेंड लास्ट पॉइंट डायनोफ्लैजेलेट्स का क्या है? 10, 11, 12, ठीक है। रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है इज कॉमनली थ्रू सेल डिवीजन। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज कॉमनली थ्रू एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज कॉमनली थ्रू सेल डिवीजन। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज कॉमनली थ्रू सेल डिवीजन। अब इसमें ऑटोमेटिक है क्या होगा? सिस्ट ऑकर इन नंबर ऑफ डायनोफ्लैजेलेट्स। सिस्ट नंबर ऑफ डायनोफ्लैजेलेट्स में पाया जाता है। अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हैज बीन रिपोर्टेड इन सम डायनोफ्लैजेलेट्स। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हैज बीन रिपोर्टेड इन सम डायनोफ्लैजेलेट्स, ठीक है। एग्जाम्पल दे दो, सीएटीएम, कौन कौन सा? आइसोगैमी और एनाइसोगैमी। इट इज आइसोगैमी या आइसोगैमस एंड एनाइसोगैमस टाइप। एनाइसोगैमस, एनाइसोगैमस टाइप। अब थर्ड क्या होगा? द लाइफ साइकिल शो जाइगोटिक मियोसिस। द लाइफ साइकिल शोस जाइगोटिक मियोसिस, ठीक है। इसमें सीरेटियम एंड जिम्नोडियम, सीरेटियम एंड जिम्नोडियम एंड गैमेटिक मियोसिस इन गैमेटिक मियोसिस इन नॉटिक्यूला।
नॉक्टिल्यूका, ठीक है, यानी डायनोफ्लैजेलेट में जायगोटिक मियोसिस भी होता है और गैमेटिक मियोसिस भी होता है। ये हो गया डायनोफ्लैजेलेट्स का डिटेल अकाउंट, ठीक है। दैट्स ऑल फॉर टुडे, नेक्स्ट क्लास में हम क्राइसोफाइट्स के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें तुम्हारा डायनोफ्लैज डायटम्स और डेस्माइट्स दोनों इंक्लूडेड है। दैट्स ऑल फॉर टुडे, थैंक यू।